in Jharkhand. Mungeshwar ji is a writer who works actively again in the field of development. After completing his master's in political science, he has been working as the community coordinator for Jharkhand State Livelihood Promotion Society. This is a nodal agency for effective implementation of livelihood promotion in the state, as well as implementation of National Rural Livelihood Mission Project in the state of Jharkhand. He contributes articles and poems in Nagpuri regularly to Prabhat Khabar and other publications. We also have with us today Swapna Sanchita. She is a poet, storyteller, and educator who studied engineering in college and went on to obtain a degree in management from IIM Kolkata, my hometown. Her collection of poems, Devu, was published in June 2021 and was a bestseller. She has contributed to a number of anthologies and journals. Swapna is a Ranchi local and lives here with her husband and two sons. If I may please have all of you on stage. The form this session will take is poetry readings. One by one, our poets will read their poetry. And yes. Yeah, you can come here and start, or you can read there. Jesse B. You can read one, or I can come, but it's a circulates, nice, yeah. So, should I say that? Thank you. My name is Swapna. I'll be reading one of my works, and we'll try to have a poetry circle where I recite one piece, and then maybe my colleagues over here on the stage will say one, and then we'll go around in a circle like that. This poem of mine is called Zeitgeist, and I wrote it for a competition that I submitted this poem to, where it was much appreciated. Unfortunately, it couldn't win the prize. And it's basically a reflection of the times we live in. Zeitgeist ka matlab hota hai, the spirit of the times. Yug chetna jisko aap kahoge. So basically, it's, you know how we live today, where Facebook par hum log apni jeevan ko jee rahe hain? It's basically a reflection of that, the kind of times we live in. I hope you like it. Zeitgeist. In a world where a sentence broken up into pieces is poetry, a splattering of colors across the canvas is art. Meaningful randoms make realities. The whole is just a tiny part. A tied up, gagged rendering of the soul is love. A beat with a catchphrase shouted aloud is music. Cacophonous chants create divinity. The loudest is closest to God. An ending of all that kept one human is freedom. A shiny piece of nothingness amassed, cherished, is wealth. A moment unlived, captured with a click, is truth. Made-up lives, unreal, imagined. A hagiography is what eventually survives. Thank you.
आप सबको नमस्कार, जोहार। पहली कविता का शीर्षक है बसंत के बारे में कविता। बसंत के बारे में कविता लिखने के लिए एक कवि भौरे की सवारी पर चढ़ा और वह धम से गिर पड़ा। एक कवि अपनी प्रेमिका की गोद में लेटकर मौसम का स्वाद ले रहा था और उसकी कविता स्वादहीन हो गई। उसकी कविता के पात्र और चरित्र मरे हुए पाए गए। उसकी भाषा, जिसके माध्यम से वह सबसे अच्छी कविता लिखने का दावा करता था, उसकी जुबान को लकवा हो गया। बसंत के बारे में कविता लिखने से डरता हूँ कि कहीं कोई भावरा मेरे गीतों पर रीझ ना जाए, पपीहे भूल ना जाए बाज के हमलों से बचने, सबसे बुरे समय में सबसे खुशनुमा और रंगों से साराबोर मौसम पर कविता लिखने से डरता हूँ, अपनी भाषा और शब्दों के दिवालिया हो जाने से। बसंत के बारे में कविता लिखने से पहले अपने बारे में सोचता हूँ। बसंत के बारे में कविता लिखने से पहले अपने बारे में सोचता हूँ और पाता हूँ अपनी बहन को बंदूक की नोक से आत्मा के जख्म सीते हुए। उसके पास ही होती है एक उदास और ठहरी हुई नदी, जिसके आंसुओं में जलमग्न होते हैं हरवैये बैल और मुर्गियों के अंडे। मैं सुनता हूँ अपने बच्चों और मवेशियों की डूबती हुई चीख और वही देखता हूँ अपने ही देश के दूसरे हिस्से के नागरिकों को पिकनिक मनाते, जश्न मनाते और फोटो खिंचवाते हुए। तब मेरी धरती और मेरे लोगों का खून मेरी कलम की नींव से बहने लगता है। मैं विद्रोह करता हुआ पहाड़ की सबसे ऊंची चोटी पर पहुंचकर पेड़ों से कहता हूं कि विदा करो पतझड़ को, अब और देर नहीं, ले आओ मेरी माँ की आंखों में हंसी। पेड़ मेरी बात गौर से सुनते हैं और ले आते हैं अपनी नई डालियों पर छोटी चिड़ियों और फूलों के गीत। जंगल में घुलने लगती है महुआई गंध, गिलहरी नृत्य करते हुए न्योता देते हैं पंडुकों को भी, लेकिन पंडुक संकोचवश केवल गीत ही गा पाते हैं। तब भी मैं लिख नहीं पाता हूँ उनकी प्रशंसा में कोई कविता। तब भी मैं लिख नहीं पाता हूँ उनकी प्रशंसा में कोई कविता, बस उन्हें शुक्रिया कहता हूँ कि उनके बीच अब भी हमारी पहचान बाकी है और वे हमें हमारी भाषा से पहचानते हैं। बसंत के देश में, बसंत के दिनों में, बसंत के बारे में कविता ना लिखना अपराध है, जैसे किसी देश में रहते हुए उस देश के राजा के मिजाज की कविता ना लिखना। बसंत के देश में, बसंत के दिनों में, बसंत के बारे में कविता ना लिखना अपराध है, जैसे किसी देश में रहते हुए उस देश के राजा के मिजाज की कविता ना लिखना। और तब मैं कवि नहीं अपराधी होता हूँ, जो बूढ़ी माँ की आंखों में डूबते अपने गांव को बचाने के लिए समुद्र की पागल लहरों से टकरा जाता हूँ। बसंत के बारे में कविता लिखने बैठा मैं बसंत के बारे में नहीं, अपने बारे में लिखता हूँ। बसंत के बारे में कविता लिखने बैठा मैं बसंत के बारे में नहीं, अपने बारे में लिखता हूँ। और कविता के शब्द जेल की अंधेरी कोठरियों को तोड़ते हैं उसके अंदर कैद पतझड़ को विदा करने के लिए। सबको जोहार, अपे जतों को जोहार। मूल रूप से मैं संताली में लिखता हूँ, तो सबसे पहले मैं अपनी मातृभाषा संताली में ही एक कविता सुना रहा हूँ। हुल रिया सेंगेल जुलेना जखन रेज उजेड़े तहना को होड़ा ओड़ा राचा छाटका लुगड़ी लापो हरियड़ बीर हासा जाएगा और ओद भित्री रिया दा उन हुल रिया सेंगेल जुलेना हेंदे धुआ रकाबेना सेरमासेन जखन रेजेट को तहना को
उतनो नितुम कते होड़ा हो का रईदरी जखन को तेन गुंडे को तेन गुंडे तहन निधन नचार होड़ असार डहार चेतान रे जेत्या आद कते निरुक कान तहना को होड़ मेद दात ते कोड़ाम लोदो कान तहन उन हुल रिया सेंगेल जुलेना और हेंदे धुए रकाब एना शर्मा सेन जखन रेज गजेट को तहना को आरा मायान को लिंजियत तहन धरती चेतान जखन जत नितुम कते धर्म नितुम कते को हटिंगेट को तहन उन हुल रिया सेंगेल जुलेना और हेंदे धुए रकाब एना शर्मा सेन ए मेरी हिंदी कविता नारी का दर्द। सांसें अटक रही है, मन अशांत है, हजारों तारे बांध कर चल रही है, बोरसे की आग की तरह आंसू नहीं गिरा पा रही, चेहरा उसका ढका है, बाहर निकलने से ही डर, मान इज्जत जाने का डर, सबसे ज़्यादा डर तो उसे घर में ही मिला है, उसके 16 साल होने से पहले ही लोगों की आलोचना का डर, समाज के नियम नीति को देख कर डर, इसे एक दल लोभी पुरुषों ने बनाया है, डर और डर, जन्म लेने से पहले से डर, डर से कमर टूट जाएगी तुम्हारी, वो फिर भी कठोर सख्त खड़ी है, खिली फूल के जैसे हंसती हुई। बोलते हैं मर्यादा में रहो, समाज की सुनो, प्यार न करो, नहीं तो मरने होंगे तुम्हें, केवल आंखें बंद कर सहन करो, याद रखो हमेशा तुम एक नारी हो। सर उठाने की चेष्टा न करो, आज़ादी की अभिलाषा भी मन में नहीं लाओ, आसमान में उड़ने का सपना तुम्हारा नहीं है, याद रखो हमेशा तुम एक नारी हो। समाज की ऊंची कुर्सी पर जो बैठे हैं बनकर ठेकेदार, शांति से तुम्हें नहीं रहने देंगे, लाल खून पी जाएंगे, कच्चा मांस नोच कर खाएंगे और अंत में कहेंगे याद रखो तुम एक नारी हो। मंच पर उपस्थित सम्मानित कविगण, अतिथिगण और सभी हमें सुनने वाले साथियों को जोहार। आप सभी को जान रहे हैं हमारे झारखंड में कई एक क्षेत्रीय भाषा है, उन्हीं क्षेत्रीय भाषाओं में से एक है हमारी मातृभाषा खड़िया, जो अभी इस दौर में विलुप्त होने के कगार पर है। तो उसी के सिलसिले में मैं अपना कविता लेखन करता हूं और सभी के सहयोग से मैं अभी कविता लेखन कर रहा हूं। आप सबों का भरपूर मदद है। तो अभी मैं खड़िया में कविता करूंगा, उसका अर्थ भी आप सबों को सुनाऊंगा क्योंकि सबों को नहीं आता होगा। मेरे कविता का शीर्षक है लेरांग। लेरांग का अर्थ है एक चांद और दूसरा महीना। तो मैं चांद का कविता कर रहा हूं अभी। आमते योकोन इकुड लेरे लाता इडिपते मुतम ला दुनिया पतार योता इघर वा ई आमा ते उघय चिन्हा आमा पातर बुंग जियोम जो पातर लाता आम दिशा जो अभ्योतेम आम सुखो दुखो जो अभ्योतेम लेबू किते बुझेता नो ई होइना आमा उघय कोनो ना रो महाना ई भेरे जुघय लाडातेम ई भेरे मुरुक रो गियालताम आमा लाडा ना रो गियालना ज्ञानी कौन होजे गायोते की आम पुनित भेरे बोंदोय जोलतेम आमास्ते दियोम जो अबसाल गायतेम आम कोनन सुंदर आम इकुट सुंदर आइडेम नो डेलतमला जहाँ ना जहाँ पोरब गावलतेम चारकू लेबू की राइज नानंगते नेलोंग गठो की हो नेलोंगते यो कौन पातर नाथुंग जोर में कि मैं वीर बुध भीरसा सिधु कान्हू तेलंगा फूलो जानो रातनी
प्रेमा सुमी नेगी आमा बिगुर सीन को मैं ई कामू मायांग मुयुंग आउना तिरे भी अकामू आम झाड़ी किया गा है केम दुल रहा सिनकोम ओडो तिरिप किया मोजीते आउना आमा अकामू। हिंदी में इसका अर्थ है लेरांग का आप सभी कोई ने जाना होगा चांद, आपको देखकर बहुत खुशी होती है, रात में निकलते हैं तो दुनिया उजाला होता है, कैसे है आप में ऐसा निशान, आपके उजाले से जीवन भी उजाला लगता है, आप दिशा भी दिखाते हैं, आप सुख और दुख भी दिखाते हैं, मनुष्य को समझ में नहीं आता है क्या होगा, आप ऐसा आपका ऐसा छोटा और बड़ा होना, किस समय ज़्यादा हंसते हैं किस समय बहुत शर्माते हैं, आपका हंसना और शर्माना विद्वान लोग उसी है उसे ही देखते हैं, आप पूर्णिमा में सोहराई लाते हैं, खड़िया लोग सोहराई में पूर्णिमा के दिन में कार्तिक पूर्णिमा में सोहराई मनाते हैं, तो आप अमावस्या के दिन में दिया भी जलवाते हैं, आप बहुत सुंदर हैं कि कभी भी आते हैं पर्व हिलाते हैं, गोरे लोग हमारे देश को अंधकारमय किए, उस अंधकार को देखकर उजाला करने के लिए जन्म लिए वीर बुधु बिरसा सिद्धू कान्हू तेलंगा फूलो झानो रत्नी प्रेमा सुमी नेगी आपके बिना तारों का क्या काम अकेले रहना बादलों का है काम आप सभी के हैं दुलारे तारों और बादलों के बीच में रहना है आपका काम। धन्यवाद। मंच पर उपस्थित सभी सम्मानित कविगण अतिथिगण एवं तमाम श्रोतागण को मेरा जोहार। आप सभी को मालूम है नागपुरी भाषा झारखंड में पूर्व से ही एक जनसंपर्क भाषा के रूप में प्रसिद्ध है और मेरे लिए खुशी की बात है कि ये मेरी मातृभाषा है और मैं इन्हीं भाषा में कविता कहानी और आलेख लिखता हूँ। मैं अभी आप सभी के समक्ष नागपुरी कविता पाठ करूँगा। मेरी पहली कविता का शीर्षक है पहाड़ से गरीब। देहात में आए गरीब गरीब ले पहाड़ पहाड़ से लानी काठी दोतुन पतई महुआ डोरी और चार उके बेचे न बाजार। अपन गांव अपन घर हियाँ लागे बाजार बाजार में मिले ना दाल लाल हजार। गरीब का सौब जिनिस बेचाए मरुआक मोल दलाल उखे किने बेचे सोनाक तौल। अपन गांव अपन घर हियाँ लागे बाजार बाजार में मिले ना दलाल हजार। गरीब का सौब जिनिस बेचाए मरुआक मोल दलाल उखे बेचे सोनाक तौल। गरीब कर आवाजाही घर से पहाड़ पहाड़ से बाजार दलाल कर हाथे रुपया रुपया कर बोले सौब अपन चपरासिया। गरीब भूख से लड़ेला दलाल रुपया से बोलेला। गरीब भूख से लड़ेला दलाल रुपया से बोलेला। गरीब का सपना दिखावा बन जाए दलाल का सपना बिकावा बन जाए। गरीब कर बेटा मजदूर रह जाए दलाल कर बेटा हुजूर बन जाए। गरीब कर सपना दिखावा बन जाए दलाल का सपना बिकावा बन जाए। गरीब कर बेटा मजदूर रह जाए दलाल कर बेटा हुजूर बन जाए। पहाड़ से गरीब गरीब से दलाल दलाली से घुसखोरी इकरे ले दोसर कर आस छोड़ी हमें ले ली पहाड़ से अपन नाता जोड़ी। धन्यवाद। I'm hoping this works. Can you hear me? My next poem, I think a lot of you here will identify with this, because in the last 2 years of COVID, a lot of us have lost people
वेरी क्लोज टू अस, सब ने किसी ना किसी अपने को खोया है बेसिकली. एंड जब वो यू नो, जब इम्पॉर्टेंट डेट्स आते हैं या यू नो वो एक साल कंप्लीट होता है किसी के पास ऑन करने के बाद, तो आई फाइंड कि अक्सर जो आपके चाहने वाले हैं, दे विल कम टू यू एंड आस्क यू आर यू ऑल राइट एंड हाउ आर यू हैंडलिंग दिस. एंड दैट इज बेसिकली व्हाट प्रॉम्प्टेड मी टू राइट दिस नेक्स्ट पीस. आई होप यू आर एबल टू आइडेंटिफाई विथ इट एंड कनेक्ट टू इट. सो दिस इज ऑन ग्रीफ, शोक पर है बेसिकली, ऑन ग्रीफ. इट डज नॉट हैव एन एनिवर्सरी, इट डज नॉट नो डेट्स और टाइम, इट विल नॉट कम एट मिडनाइट. फॉर अ सजोर्न दैट लास्ट्स वन डे, 12 आवर्स ऑफ डार्क, 12 ऑफ लाइट. इट इजंट लाइक अ फुटप्रिंट दैट विल बी वॉश्ड अवे ऑन द शोर लाइन बाय द वाइट ऑफ द वेव्स. Somewhat like a seashell buried in the sands, you may pick it up and hold on to it. Use it to decorate coffee tables or graves. Or simply let the waters carry it away. There is no cadence, no rhythm to the sounds of loss. You may hear it though, in the gulps of air you take. It clings to the soul like a dark, white, coiled up snake, made of different textures, different shades. It will never come boxed up and labeled. It will startle, it will choke. Rest for a bit, then swell, engulf, disappearing for a while, the date of return unknown. Grief does not follow a timeline. It is heavy, silvery, fluid, like mercury. Grief does not have an anniversary. कविता का शीर्षक है पर्दे से गुम हो गई स्त्रियां. मैं पर्दे से गुम हो गई स्त्रियों के बारे में सोच रहा हूं क्या उन्हें कोई नायक नहीं मिला जो उनको लापता होने से बचा लेता. मैं पर्दे से गुम हो गई स्त्रियों के बारे में सोच रहा हूं कि क्या उन्हें कोई नायक नहीं मिला जो उनको लापता होने से बचा लेता. मैं बचपन में देखी गई उन अभिनेत्रियों को खोज रहा हूँ जिनके चेहरे की गथा उम्र के दो दशकों में मुझे कहीं नहीं दिख रही. क्या अभिनेत्रियों की उम्र इतनी कम होती है. मैंने परियों की कहानी सुनी है. परियां सुंदर होती हैं, परियां जादू करती हैं, परियां अचानक गायब हो जाया करती हैं. क्या वे सभी अभिनेत्रियां गायब होने की कला जानती थी. मुझे बताया गया है कि कलाएं आत्मा गढ़ती हैं, कलाकार उसका मजदूर होता है. तो क्या मजदूरी नहीं मिलने की वजह से उन्होंने काम पर आना बंद कर दिया. ऐसी कई स्त्रियां हैं और कई पर्दे हैं जो हमारी आंखों में टंगे होते हैं. ऐसी कई स्त्रियां हैं और कई पर्दे हैं जो हमारी आंखों में टंगे होते हैं. घर भी पर्दा है, स्कूल भी पर्दा है, कॉलेज भी पर्दा है, नौकरी भी पर्दा है. इन जगहों में काम करने वाले स्त्रियों को मैंने कभी नहीं देखा मेरी तरह कविता लिखते हुए या अपने मन से कहीं भी चले जाते हुए, यहाँ तक कि यह कहते हुए भी नहीं सुना कि माँ बनने से पहले एक बार तो ताजमहल की यात्रा जरूरी है. पता नहीं वे फिर कभी ताजमहल देख पाएंगी भी या नहीं इस राजनीतिक समय में.
मैं पर्दे से गुम हो गई स्त्रियों के बारे में सोच रहा हूँ क्या ताजमहल की राजनीति से सदियों पहले उनकी उम्र को लेकर राजनीति हो चुकी है। धन्यवाद। कविता का शीर्षक है मेरी माँ की कविता। आज दोपहर मेरी माँ ने मन में ठान लिया लिखेगी कविता। कल आज और कल की बातें बहुत सोचकर उन्हें शब्दों में पिराना चाहा, रचना चाहा कविता। इतने पर दस्तक हुआ दरवाजे पर, खोल कर देखा तो पिताजी को खड़े पाया। उन्हें ऐनक नहीं मिल रहा है, अखड़ा जाने की जल्दी है। प्यारी बहना को पुस्तक नहीं मिल रही है, कॉलेज जाने की जल्दी है। और मेरी बेटी तो अपने छोटे छोटे कदमों से चलकर अपनी दादी के गले लग जाती है। मेरी माँ की सोच शब्दों से वाक्य बनाना, छंद अलंकार को ध्यान में रखना सब भूल जाती है और उसकी कविता मेरी बेटी के चेहरे पर खो जाती है। दूसरी कविता, गर्गी से गुरमेहर तक। तुमने गर्गी की आवाज़ अपनी बुरी मानसिकता के दरवाजे के अंदर बंद रखे। वो अपने हक से वंचित रही। सीता के चलने के पथ पर लकीर खींचा, अग्नि परीक्षा के लिए बाध्य किया। उसके मान और इज्जत को तहस नहस कर द्रौपदी हंसी थी, इसलिए चिरहरण कर अपमान किया था भरी सभा में। अहिल्या को बनाया था पत्थर, मीरा को दिया था मरने के लिए विष, और फूलन देवी ने तुम्हारी बुरी मानसिकता को फलित नहीं होने दिया, इसलिए बलात्कार किया अपने आवारा दोस्तों के साथ। जेसिका लाल ने तुम्हारा आदेश माना ही नहीं, इसलिए उसे मार दिया। पर मैं डरती नहीं हूँ, पिता जैसे ही साहसी हूँ। तुम्हारी बुरी सोच और गंदे विचार फूलने नहीं दूंगी, चाहे बलात्कार का डर दिखाओ, चाहे देशद्रोही न करार दो। मेरी अगली कविता का शीर्षक है कामू यारना। आम को इकुट बो कामू नाम ला आम हो टोला तेगा कामू मन बीता लाइ याथुंग कामुना को आईगा ए सांगो किते दिनों बाहर रो यारेम चोल की मैं आसाम भोटांग कामुना अनिया पुरखा की चोलते की दिल्ली बॉम्बे तमगा कुलम कुलम डाई की आता दिनों रो एंगना पे कुलम कुलम डाई की आ पे रो चोना दिल्ली बॉम्बे ए सांगो की कोनन भेरे या जिंदगी गा इकुडाई ई रो गामिंग आम पेते ए सांगो की आयो नानिंग जो आई दुखोते ई नानो उनो थोमसिंग लेरंग लाइटते सरकार जो मोइन ला मोइन कानून इते लेबू किते बेस बो बोरल ना जो उमतेरते होघाई विपेतियो कोन गा यारते की कामुना ई नानो कामुना से जो बोने ना अनिंगते आलेंग बुद्धि देना जो आमते योयो की आलेंग पाड़म देना जो आमते संग्रा यो की इते दिनु बाहर चोना पे सांगो नाइन की आम्पा बिगुर एला किन भर लेरे उम्बोड़ी घाटगा आपे यारे पारदेस्ती ए सांगो की। हिंदी में इसका अर्थ है कामू यारना का पलायन, किसी परिस्थिति में लोग बाहर जाते हैं, इसी का अर्थ है। आप अगर अच्छा से काम करना तो आपके गांव घर में ही है काम। 10 इंच पेट के लिए काम करना तो है ही, ए दोस्त कितना दिन बाहर जाओगे। चले गए असम भूटान काम करने हमारे पूर्वज, जा रहे हैं दिल्ली बॉम्बे अभी के भाई बहन।
किस दिन लौटेंगे, किस दिन लौटोगे मेरे भाई बहनों, नहीं जाओ दिल्ली बम्बे मेरे दोस्तों, बचपन का जिंदगी ही बहुत सुंदर था, क्या सो बोलूँगा आप लोगों को ऐ दोस्तों, माँ हम लोग का भी है दुख में, क्योंकि 9 महीने पेट में रखी थी हम लोग को, सरकार भी एक से एक कानून निकालता है, आदमियों को अच्छा से जीने नहीं देता है, वैसे विपत्ति देखकर भागते हैं काम करने, क्योंकि काम नहीं करेंगे तो नहीं बनेगा हम लोगों का। आपको बुद्धि आने तक पालन पोषण किए, आपको ताकत आने तक आपका साथ दिए, कितना दिन बाहर जाओगे ऐ दोस्तों, आप लोगों के बगैर नहीं है खुशी हमारे आंगन में, इसलिए मत भागो परदेश की ओर ऐ दोस्तों। धन्यवाद। मेरी अगली कविता का शीर्षक है पुरखा कर गीत। गरु छगरी हमार पुरखा चरात रहें, गरु छगरी हमें चरा थी, गरु छगरी हमार छुआ पुता भी चराबें, गरु छगरी हमार पुरखा चरात रहें, गरु छगरी हमें चरा थी, गरु छगरी हमार छुआ पुता भी चराबें, गरु छगरी से खेत में अन्न उगेल, अन्न से भूख मिटेल, और हमें गाविला हक अधिकार कर लड़ाई। पुरखा कर गीत गाते गाते हमें लड़ी ला हक अधिकार कर लड़ाई। पुरखा कर गीत बताए रहें हमार आजा आजी, बताए रहें कि कैसन हमार दुखनू काका सरे कर भाफल खाए के जात रहे पहाड़, और लानत रहे डंडा टूटत भार, पीठ फाटत बोझा। पुरखा कर गीत बताए रहें हमार आजा आजी, बताए रहें कि कैसन हमार दुखनू काका सरे कर भाफल खाए के जात रहे पहाड़, और लानत रहे डंडा टूटत भार, पीठ फाटत बोझा, और बेचत रहे काठी कर भार के 10 रुपया बोझा हुरदा बाजार में। दुखनू काका बाजार से लानत रहे नोन और तेल, वह काठी बोझा से। दुखनू काका पढ़ल लिखल नहीं रहे मुदा समझदार बहुत रहे, उजानत रहे पुरखा कर गीत कर रस के। वो कहत रहे कि पुरखा कर गीत एक दिन जरूर काम आवी। शुक्रिया। ओके, दिस इज द लास्ट राउंड दैट वी विल हैव ऑफ द रेसिटेशंस। सो दिस इज अ वेरी शॉर्ट वर्क, मे बी सम ऑफ द यंगर पीपल हियर विल like it a little more. So it's titled The Earth and the Sky. The thing about the heavens is it never really does kiss the sea, and yet we stand at the shore looking out towards the horizons wistfully, touched by the mirage of where two worlds meet. Thank you. शीर्षक है विश्व विरासतों के लिए 2 मिनट का मौन। मैं मिस्र की पिरामिड से होकर आया हूँ, चीन की दीवार पर मैं घोड़े दौड़ाकर आया हूँ, मैंने एफिल टावर की ऊंचाई मापी है, और प्रेमिकाओं को उपहार देने के लिए मैंने कई बार ताजमहल की बात सुनी है। ऐसी ही ना जाने कितनी ही इमारतें हैं जिनकी कलाओं पर रीझ कर मैंने मनुष्य के इतिहास को गौरव के साथ पढ़ा। मैंने कहीं नहीं पाया पत्थर पर खुदा हुआ उन लोगों का नाम जिनकी औरतों ने अपने गर्भ में लोहे के गर्म हथौड़ों को उम्र भर भूखे पेट सहलाया। कल जब मैंने दिल्ली से गाँव की ओर पैदल लौटते मजदूरों को देखा तो मुझे फिर से यूनेस्को द्वारा घोषित विश्व विरासतों की याद आई। कल जब मैंने दिल्ली से गाँव की ओर पैदल लौटते मजदूरों को देखा
तो मुझे फिर से यूनेस्को द्वारा घोषित विश्व विरासतों की याद आई। मैंने फिर से उन औरतों को याद किया जिन्होंने अपने गर्व से सभ्यता के ऊंचे प्रतीकों को सांस दी। आज उन्हीं इमारतों के दंभ को देख रहा हूँ, वे हिल नहीं रही हैं अपनी जगह से। उन्हें कभी शिकायत नहीं होती भूखे पेट सोने की, और उनके बच्चों को कभी अपना बचपना बेचना नहीं पड़ता, जबकि मजदूरों की टोली जड़ से उखड़ गई है। जिन्हें लोग मजदूर कहते हैं, वे सभ्यता के पीक दान पर ठगे हुए भूखे होते हैं। उनकी गरिमा छिलकों की तरह उतार कर अकादमी के आवरण पर छाप दिया जाता है। महान रोमन साम्राज्य के दीवारों पर लगे धब्बे उनके खून के छींटे हैं, और वैदिक सभ्यता में हवन कुंड से बाहर वे शूद्र हैं। वे चल रहे हैं सड़कों पर, और सड़कें डर रही हैं अपनी मंजिल से। वे चल रहे हैं सड़कों पर, और सड़कें डर रही हैं अपनी मंजिल से। वे सदन से जंगल की तरफ मुड़ सकते हैं, वहाँ हरे रंग के जुगनू होते हैं जिनकी देह में उधार की रोशनी नहीं होती। मैं विश्व विरासतों के लिए 2 मिनट का मौन चाहता हूँ। मैं विश्व विरासतों के लिए 2 मिनट का मौन चाहता हूँ। उनकी मरी हुई नींव से आज मैंने फिर से मजदूरों को दूर होते हुए देखा है। बहुत शुक्रिया। मेरी अगली कविता का शीर्षक है हेकेले आदिवासी एले। हेकेले आदिवासी एले गामते की एले ते खड़िया लेबू आई ले एले सिड सिड लेखेन अन्य उधार कराए जे बिहार बोरिस बोरिस होई कांता शोषण अवत एले एले किनिर किनिर बीरू लेखेन हो किनूर तेगा कुता जिनिस जो बरने बारन हो ठाणो तेगा अवताले आदिवासी एले एला आलोंग दुला दुरांग जो आई रख मेरा काम कुछ कुछ नाले जो आई बारने बारान जोड़ाई कौन चोनानिंग ई भेरे होय गोट्स इनिंग छितिर बितिर एले आनिंग उनिंग जो बदलीना इनानो अनि अपुरखा नानिंगा हेके माय किनिर या कोलिंग आनिंगा बनचाय कौन उनसी इनिंग किनिर नानिंग ते इनानो हेके निंग आदिवासी एले दुलार पियार या अनिंग किनिर बीरु या लेबू है केनिंग मुरुन तारो तिड़ेल चारो गोड़वा रकम या कुताउते भूडोंग बारहा सोसो सोब तेगा न्योते ले एले इनानो है केनिंग आदिवासी एले। इसका हिंदी अर्थ है हम लोग आदिवासी हैं, हम लोग आदिवासी हैं, कहते हैं हम लोग को खड़िया आदमी। हम लोग हैं लुप्त हुए जैसे उत्थान कौन करेगा हम लोगों का। बरस बरस हो रहा है शोषण, रहते हैं हम लोग जंगल जंगल पहाड़ों में जैसे। वही जंगलों में ही चीज़ें मिलती हैं कई प्रकार के, उसी स्थानों में रहते हैं आदिवासी हम लोग। हम लोगों का गान भजन भी है तरह तरह के, नाच हम लोग का भी है अनेक प्रकार के। साथ में मिलकर जाएंगे कब, हो गए हैं इधर उधर हम लोग। हम लोग नहीं बदलेंगे क्योंकि हम लोगों के पुरखे ही हैं जंगल के राजा। हम लोग ही बचा कर रखे हैं हमारे जंगलों को क्योंकि हैं हम लोग आदिवासी। दुलार और प्यार के हम लोग जंगलों और पहाड़ों के आदमी हैं। महुआ फूल चिरौंजी केंदुग चरई गोड़वा एक औषधि का पेड़ है जिसको हम लोग जब चाय बनाते हैं तो उसके छाल को लगाते हैं। यहाँ पर मिलते हैं कई प्रकार के गेठी जंगली कंद जंगली सुअर और जंगली काजू। सभी को खाते हैं हम लोग क्योंकि हैं हम लोग आदिवासी। धन्यवाद। कविता का शीर्षक है गायचरी करती लड़की। गमछे से देह लपेट कर जुड़े में फूल खोज कर पहाड़ की ऊंची चोटी पर या झरनों के किनारे
गायचरी कर रही गांव देहात की लड़की बहुत सुंदर दिखती है। किसी नगर के फैशन शो में कैटवॉक करती लड़की से भी सुंदर। झरने के किनारे या पहाड़ की घाटी में जब गाती है अपने कुंवारी स्वर में, पक्षियों के कलरव और गायों की घंटी के ताल पर, तब सृजनकर्ता भी खान खड़ा रखते हैं और अपने सृजन पर गर्व करते हैं। दूसरी कविता, अब भी। श्रेष्ठ होने की चाहत और बुद्धि के बल पर मनुष्य ने अपनी जीवन शैली में बहुत बदलाव किया है। अब गांव में बिजली पहुंची है, मोबाइल सबके हाथों में आ गया है। गांव की बैठकी और आंकड़ा की किस्सोगोई अब खत्म हो गई है। टेलीविज़न के कार्यक्रम ही अब लोकप्रिय है। कंप्यूटर और इंटरनेट के माध्यम से अब पूरी दुनिया की खबर मिल रही है। दुनिया एक गांव में बदल गई है। मनुष्यों के मन से जात पात खत्म हो गया है। धर्म का मुखौटा भी अब लोग पसंद नहीं करते। नारी भी रसोई घर के भूगोल से बाहर निकल रही है। पर अब भी कुछ बुरे विचारों के लोग युवतियों पर अपनी मनमर्जियां थोपते हैं। अकेली औरत के खेत खलिहान हथियाने के विचार से वे नारियों को डायन करार दे रहे हैं और जिंदा जला रहे हैं। देखो ना, यह कितनी शर्म की बात है। बहुत धन्यवाद। अगली कविता का शीर्षक है जिए करतीहा। इंजोरिया रात आंगन में सुतल माय और छुआ पाइत। माय देखे मेघक दिशा, चांद लुके आपन हिस्सा। मायक कर छुवक तन, नजर ताके उर मने मन। हवा जब बहे लागल मधु के सुगंधे, कुहू कुहू कोयलो करे फूले सरई धवैया। दिन भर कर थाकल काया, साझी पुटकल कर झोर। बिहान के अंबा चटनी, पानी बोतल भात। बन में बरन बरन भरल फूल फोर। थाकल फेदल पहाड़िया, सुस्ताए गछक तोर। मड़ुआ कर रोटी संगे, धरे तुम्बा में पानी। तरिगन लखे महुआ के बिछे नाती नानी। बाप पर देश खटल, माय खेते रटल। छोवा सीखत है चांद से मुस्केक और जिए करतीहा। शुक्रिया। Thank you for your time. Thank you for listening to us. If anyone liked my poems, my books are available. Please go buy. Sorry for plugging that, but I had to. Thank you so much. All our authors' books are available in the bookstore, which is right here. So you can purchase them and get them signed by the authors. We'll just take a couple of minutes to reset the stage.